गांव के लोगों को गवार बोलने वालों, तुम खेत बेचकर गाड़ी ले सकते हो, लेकिन गाड़ी बेच के खेत लेके दिखा देना। वो पूछे जन्नत देखी है कभी? मैंने कहा गांव देखा है मेरा। गरीबी पे मजाक मत उठाइएगा बाबू, ये समय है, सब चीज याद रखता है, भूलता नहीं है किसी का। याद रखिएगा, जो आज गरीब है जरूरी नहीं कि कल भी गरीब रहे। किसी के बुरे वक्त का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए।